Hello everyone, good afternoon, greetings of the day. I'm Sayukta from Beautiful Spotless Skin team, and I'm sure all of you must be keeping good health. Today we are diving into a topic that touches everyone under the sun, literally. We are here to talk about the importance and role of sunscreen in our daily skincare routine. Did you know that only about 30% of adults and even fewer children regularly use a sunscreen when exposed to the sun? With skin problem rates on the rise, understanding the significance of sunscreen is more crucial than ever. Sunscreen isn't just about preventing sunburns. It's a powerful shield against harmful UV rays that can lead to premature aging, wrinkles, hyperpigmentation, most importantly, skin cancer. Yet, many of us still have questions about which sunscreen to choose, how often to apply it, and its long-term benefits. Whether you are a skincare enthusiast or just starting to explore the world of sun protection, let's unlock the secrets of sunscreen together and embark on a journey towards sun-safe skin to get that radiant glow. That's why we are thrilled to have Dr. Tejansu Dalal from Ahmedabad with us today. Dr. Dalal, an accomplished consultant dermatologist and cosmetologist at the renowned Narayanpura Skin Hair and Aesthetic Laser Clinic and Dr. Dalal Skin Hair and Laser Clinic with a stellar educational background, including an MBBS from GCS Medical College and Research Center, an MD from NHL Municipal Medical College. Dr. Dalal has pursued further expertise through fellowships and certifications. Notably, Dr. Dalal is a certified master injector with additional training in hair transplant, lasers, and thread lift procedures from prestigious institutes of India and Korea. His dedication to advancing dermatological knowledge is evident by numerous awards, including first prizes at national conferences. Dr. Dalal is not only an avid contributor to medical literature, but also actively engages in continued medical education and workshops across the country. With a primary focus on clinical dermatology, lasers, and aesthetic dermatology, Dr. Dalal embodies excellence in the field, providing comprehensive care to patients. Welcome, Dr. Dalal. It is such a privilege to host you today. Thank you. Thank you very much. So, Doctor, today we are going to talk about importance, significance of sunscreens. And with summers here in almost all parts of India, it's so hot, it's so humid, and still many of us are not using sunscreen as a regular routine thing. First of all, why we need to apply sunscreen on a regular basis? Roz sunscreen lagane ki kya zarurat hai? Yeah, hello everyone. So, like you said, that India is a very hot country, right? And right now, temperature is rising around like above 40, almost in every part of the country. So, why is there an essential need to apply sunscreen lotion? We'll talk about that. So, as we all know that with the hot sun, there will be UV rays coming up. Like there is UVA and UVB, sunscreen rays are coming up. So, to protect against UVA and UVB, so basically, let's talk about what does the UVA rays do and UVB rays do. So basically, to protect against UVA, UVB, visible light, infrared light, and the entire UV spectrum, and to protect against these, there is an essential need to use sunscreen lotion. So also, not only does the sunscreen lotion protect against the sunburn, actually, but sunscreen lotion also prevents aging also. It also prevents pigmentation part also. To protect against these all, sunscreen lotion is must nowadays in all the seasons. Right. And as you said, Doctor, it also protects us from aging. So it also controls the signs of aging. How so? I mean, can we say that we can use sunscreen as an anti-aging cream as well? It works as an anti-aging cream. Yeah, so basically the UV rays have the potential to accelerate the aging. So if someone doesn't use the sunscreen lotion, the aging will be so much faster than the one who will be using the sunscreen lotion. So the freckles, the pigmentation, the lentigens, the aging, the keratosis, and the other some photoaggravated dermatosis, which all will be subsided with the regular use of sunscreen lotion. So basically, not only just against the sunburn, but to decelerate the aging process also, sunscreen lotion is very essential nowadays. And basically nowadays, they have incorporated many filters that protects against
these all rays, like UV rays, infrared rays, blue light also, and against the pollutants also. So this way, this way sunscreen lotion will help in aging part also, and it will slow down the aging process. While regular use of sunscreen lotion is very important. Okay, fair enough, doctor. Okay, as you just mentioned that, you know, it's just not the sun rays or the, you know, rays emitted by the sun that's harmful for our skin. The other light sources that are equally harmful for our skin. Like, for example, if I'm working in front of a laptop for long, long hours, or I'm using a mobile for long, long hours, or I'm sitting in a cabin with lots of, you know, LED lights, is my skin really exposed to harmful radiations? I mean, I need to use sunscreen even if I'm not going out, just sitting in my cabin, working in front of laptop. Do I need sunscreen even then as well? Yeah, so in order to answer your question, so if someone is working too much on the computer, laptop, or someone has to stay too long a time in front of the screen, so basically the blue light will come into picture. So it's not just the UV rays, but to constantly work in front of the screen and the laptop, TV, computers, there will be UV light along with that, blue light coming up with that. So to protect against blue light also, and let's say it's also the visible light sometimes. So to protect against blue light and visible light, nowadays sunscreen lotions, they have filters against blue light and infrared and visible light also. So yeah, if someone is working constantly in front of the TV screen or laptop or computers, or let's say even someone is staying indoor also, if he or she works near the window part, to protect against basically visible light and blue light, sunscreen lotion, we recommend using sunscreen lotion even while staying indoors. And for those who constantly work in front of the TV, computer, laptop screens, so sunscreen use is necessary. बिल्कुल, तो इससे एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन दूर होता है कि सनस्क्रीन यानी वो क्रीम जो हमें सन से बचाती है, जो भी हार्मफुल रेडिएशंस हैं, चाहे वो लैपटॉप से निकलने वाला हो, एलईडी लाइट से हो, या दूसरे गैजेट से हो, उससे भी हमें सनस्क्रीन से प्रोटेक्शन मिलता है. तो इवन इफ वी आर नॉट गोइंग आउट अंडर द सन और आवर एक्सपोजर इज नॉट दैट मच अंडर द सन, वी स्टिल नीड टू यूज सनस्क्रीन ऑन अ रेगुलर, ऑन अ रूटीन बेसिस. बट देन देयर आर सो मेनी क्वेश्चंस दैट पीपल हैव और सो मेनी कंप्लेंट्स अबाउट सनस्क्रीन्स दैट पीपल नॉर्मली हैव, लाइक आई डोंट लाइक द वाइट कास्ट और इट मेक्स माय स्किन वेरी dull, I don't like the patchy skin that you know sunscreens lead to, or it makes me sweat a lot, etc. I'm sure people also come to you, Dr. Dalal, and tell the same, you know, excuses for not using sunscreen on a regular basis. So how would you like to address these things? As you said that, but previously, you know, many years ago, there were sunscreen lotions with not so good consistency before, but nowadays many companies and the OTC products, they are coming up with really nice texture and cosmetically elegant products that leaves no white cast, or that has no fragrance, or that doesn't feel like anything when even after applying. So basically nowadays sunscreen lotions, their formulations, the product quality has very much changed. So the texture is very smooth, it doesn't leave any white cast also. And cosmetically appealing sunscreen lotions are nowadays available. So one may use that kind of sunscreen lotion. So almost after applying those kind of sunscreen lotions, you feel like you have applied nothing. So अपने ऐसे भी कर सकते हैं. बहुत सारे sunscreen lotions आजकल ऐसे भी आते हैं जो invisible sunscreen lotion के नाम से भी वो लोग launch करते हैं. And also there are many other formulations like sunscreen sticks and powder and also other formulations are there, like water-based sunscreen, gel-based sunscreen. So they can use this kind of sunscreen lotions, which almost feels like nothing even after applying the sunscreen lotions. So that is an answer to your question. Absolutely. And doctor, we know there is something called SPF, sun protection factor. इसके बारे में almost सभी को पता होता है, सनस्क्रीन से जुड़ी कोई भी बात हो तो. लेकिन इसके अलावा हमें कुछ नहीं पता होता है कि जब हम एक सनस्क्रीन खरीदने जाए तो किन बेसिक बातों का ध्यान रखें, खासतौर पर क्योंकि जब हम सनस्क्रीन खरीदने जाते हैं, there are so many informations written on the box or on the tube, starting from SPF to Blue Star rating to PA rating, etc. whether it's a broad spectrum or not.
तो कौन से बेसिक्स हैं दैट वी शुड गो फॉर, दैट वी शुड लुक फॉर? बेसिकली सनस्क्रीन लोशन के बारे में सबको इतना ही पता होता है कि एसपीएफ इसका 30 है, एसपीएफ 50 है, एसपीएफ 70 है, तो सबको इन जनरल इन्फॉर्मेशन यही है कि एसपीएफ 50 चाहिए, 100 चाहिए, सबको ज्यादा ही चाहिए. तो बेसिकली इसका रियल इंपॉर्टेंस ये है कि एसपीएफ दैट इज अ सन प्रोटेक्टिव फैक्टर. सो बेसिकली एसपीएफ ओनली प्रोटेक्ट्स अगेंस्ट यूवीबी रेज एक्चुअली. सो द यूवी इज अ स्पेक्ट्रम, यूवी लाइट हैज अ स्पेक्ट्रम, इट हैज यूवी ए रेज एंड यूवी बी रेज. पर जो एसपीएफ हम जो बात करते हैं, एसपीएफ 30 है, एसपीएफ 50 है, एसपीएफ 100 है, तो दैट ओनली प्रोटेक्ट्स अगेंस्ट यूवीबी. But while even after using SPF 50 or more, you can't get protect. You won't be protected against UVA. So basically, sunscreen lotion choose करने के लिए, जैसे आपने बताया, SPF एक देखना चाहिए. उसके अलावा SPF के अलावा booster rating आता है, PA rating आता है, क्योंकि UVA protection के लिए भी जरूरी होता है. तो sunscreen choose करते वक्त अपने को ये भी देखना चाहिए कि SPF के साथ में booster rating उसका कितना है और PA value कितना है. तो ये booster rating और PA value जो है वो प्रोटेक्शन अगेंस्ट UVA इंडिकेट करता है. तो सनस्क्रीन ऐसा होना चाहिए जो UV स्पेक्ट्रम को एंटायरली कवर करे, यानी कि UVB, UVA रेस दोनों इक्वली कवर करना चाहिए. ऐसे फिल्टर्स उसमें होने चाहिए. तो बूस्टर रेटिंग तीन, कभी कभी दो होता है, तीन होता है, चार होता है. तो जितना भी बूस्टर रेटिंग ज्यादा होता है उतना बेटर होता है, उतना एफिकेसी उसका UVA के सामने ज्यादा बेहतर होता है. जैसे कि बूस्टर रेटिंग एंड PA प्लस वैल्यू, बूस्टर रेटिंग 3 होता है, 4 होता है, दैट से दैट इंडिकेट्स दैट this sunscreen lotion is also effective against UVA and that has good efficacy against UVA. So booster rating or PA value dono jitna zyada ho utna uska UVA against efficacy zyada hota hai. Aur sunscreen lotion mein kabhi kabhi ye bhi likha hota hai ki critical wavelength, to koi sunscreen mein aisa likha hota hai ki critical wavelength more than 370 nanometer, that means that sunscreen is a broad spectrum sunscreen lotion. It also protects against UVB and UVA also. And it also covers the visible light and blue light factors also. So critical wavelength value, PA value, booster rating, और साथ साथ में कोई कोई sunscreen में water resistant और very water resistant ऐसा भी लिखा हुआ आता है. तो ये सब values indicate करता है कि कितना protection वो कौन कितना UV light को spectrum को cover करता है. तो इससे हमें मालूम होता है. Right. डॉक्टर, स्किन टाइप के हिसाब से, किस टाइप की स्किन है उसके हिसाब से हमें पता है कि हमें अपना यू नो फॉर्मुलेशन चूज करना चाहिए. एंड देयर आर सो मेनी फॉर्मुलेशंस स्टार्टिंग फ्रॉम जेल टू लोशन टू स्प्रेस टू स्टिक्स एटसेट्रा एटसेट्रा. किस तरह से डिसाइड करें कौन से स्किन टाइप को किस तरह के सनस्क्रीन के लिए जाना चाहिए? तो जैसे मोस्टली सबकी स्किन टाइप डिफरेंट होती है, अलग अलग होती है. कुछ लोगों की स्किन बहुत ड्राई रहती है, कुछ की ऑयली रहती है, कभी कभी कोई लोगों की बहुत सेंसिटिव रहती है. तो उसके हिसाब से हमको सनस्क्रीन लोशन चूज करना चाहिए. जैसे किसी की स्किन बहुत ज्यादा ऑयली है और एक्नी प्रोन स्किन है तो लाइटर फॉर्मुलेशन यूज करना चाहिए. वाटर बेस्ड सनस्क्रीन और जेल बेस्ड फॉर्मुलेशन यूज करना चाहिए जो ज्यादा स्टिकी ना हो और ज्यादा एक्नी को अग्रावेट नहीं करे. जिसकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई रहती है तो उनको क्रीम बेस्ड या लोशन बेस्ड सनस्क्रीन लोशन इस्तेमाल करना चाहिए. और किसी किसी की स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है, जैसे इतनी सेंसिटिव कि कोई भी प्रोडक्ट को अप्लाई करते हैं तो तुरंत स्किन पूरी लाल हो जाती है या छोटे छोटे दाने हो जाते हैं, तो उन लोगों के लिए जिनकी स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है उनको मिनरल बेस्ड या फिजिकल बेस्ड सनस्क्रीन देते हैं जो केमिकल फ्री होते हैं. तो अकॉर्डिंग टू स्किन टाइप हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मुलेशंस वी डू गिव दिस काइंड ऑफ पेशेंट्स. एक्ने प्रोन जो होते हैं, जिनको एक्ने हो रहे हैं या बहुत ऑयली स्किन है या सेंसिटिव स्किन है जैसा आपने बताया, वो कई बार सनस्क्रीन यूज करने से बचते हैं बिकॉज दे डोंट वांट टू लेयर अप देयर एक्ने. तो उनको किस तरह का सनस्क्रीन यूज करना चाहिए खासतौर पर? तो बेसिकली जो पेशेंट एक्ने की ट्रीटमेंट ले रहे हैं उनको बेसिकली नाइट में जो भी ट्यूब्स वगैरह उनका चालू होता है उनमें रेटिनॉल और ये सब एजेंट्स होते हैं, ग्लाइकोलिक एसिड, रेटिनॉल और सैलिसिलिक एसिड, ये सब कंपोनेंट्स वो लोग यूज करते हैं. तो उनसे उनकी स्किन एक तो ऑलरेडी सेंसिटिव हो जाती है. तो एक यही एक मिसकंसेप्शन है कि मुझे एक्ने हो रहा है, मैं सनस्क्रीन लोशन लगाऊंगा तो मुझे ज्यादा एक्ने हो जाएंगे. लेकिन उनको एक्चुअली में दे हैव टू यूज द सनस्क्रीन लोशन बिकॉज ये सब नाइट में ये जो ट्यूब्स वगैरह अप्लाई करते हैं उनसे स्किन एक्चुअली सेंसिटिव हो जाती है. तो इन लोगों के लिए, एक्ने प्रोन लोगों के लिए, वी डू गिव जेल बेस्ड और लोशन बेस्ड सनस्क्रीन लोशन और वाटर बेस्ड सनस्क्रीन लोशन जो बेसिकली एक्ने को फ्लेयर अप नहीं करता लेकिन स्किन की सेंसिटिविटी को भी कम करता है. और उनके लिए जेल वाटर या लोशन बेस्ड सनस्क्रीन लोशन अच्छा काम करता है जो बहुत लाइट कंसिस्टेंसी, थिक नहीं होता है, जो थिन होता है बहुत. That works well with the acne prone patient. Okay.
Doctor, one basic question that people often ask is how to apply sunscreen, when to apply sunscreen, how much to apply. So quantity, time of application, reapplication, they all play a very important role, right, in the effectiveness of sunscreen. So please shed some more light over that, when to apply, how to apply, how to reapply. So in order to answer your question, basically, before going out, at least we have to apply sunscreen lotion at least 20 to 30 minutes before we go out, right? So most of the people, they apply sunscreen lotion and they go out immediately. That doesn't work actually. So before going out, you have to apply sunscreen lotion at least 15 to 30 minutes before going out. So 15 or 20 minute time is necessary to penetrate the sunscreen lotion and to maintain the efficacy of sunscreen lotion. And not only applying sunscreen lotion once, that is not enough. Actually, sunscreen lotion हमें हर दो तीन घंटे पे apply करना चाहिए. Reapplication is also very important. So sunscreen lotion एक बार अगर लगा लिया तो उसका effect इतना नहीं चलेगा कि शाम तक काम करेगा. Actually, जो लोग ज्यादा धूप में काम करते हैं, बाहर आउटडोर ज्यादा जाना पड़ता है, उनको एक्चुअली हर दो तीन घंटे पे रीएप्लीकेशन करना पड़ता है. तो एक तो घर से बाहर जाने के 20 से 30 मिनट पहले सनस्क्रीन एप्लीकेशन करना होता है और उसके बाद में हर दो तीन घंटे पे सनस्क्रीन लोशन अप्लाई करना होता है. रीएप्लीकेशन इज वेरी मच इंपॉर्टेंट एज मच एज द क्वांटिटी ऑफ सनस्क्रीन लोशन. नाउ आई विल टॉक अबाउट द क्वांटिटी ऑफ सनस्क्रीन लोशन व्हिच इज नेसेसरी फॉर एप्लीकेशन. सो सनस्क्रीन लोशन एक्चुअली अकॉर्डिंग टू USFDA गाइडलाइंस 2 मिलीग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर वो ये क्वांटिटी है जो USFDA वालों ने दिया है कि सनस्क्रीन लोशन इतना अगर एडिक्वेटली अप्लाई कर दें वो तो उसकी SPF वैल्यू जितना प्रोटेक्शन देता है. तो सिंपल रूल में बेसिकली दो रूल है, एक टीस्पून रूल है और एक फिंगर लेंथ रूल है. तो अकॉर्डिंग टू टीस्पून रूल, इफ यू वांट टू कवर फेस एंड नेक, तो एक्चुअली द अमाउंट वुड बी 3 ml. एक्चुअली द 3 ml इज इक्वल टू मोर देन हाफ ऑफ अ टीस्पून वैल्यू. तो 3 ml जितना एक्चुअली फेस और नेक को कवर करने के लिए सनस्क्रीन लोशन उतना चाहिए. ये 3 ml इन सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो दो फिंगर लेंथ जितना होता है. पूरी दो फिंगर लेंथ पे सनस्क्रीन लोशन आप स्प्रेड कर लीजिए और इवनली फुल फेस लगा दीजिए. तो उतनी क्वांटिटी फेस और नेक को कवर करने के लिए हमें चाहिए. और सेम वाइल कवरिंग ट्रंक एंड लेग्स वी हैव टू एक्चुअली यूज 6 ml ऑफ सनस्क्रीन लोशन. दैट लीड्स टू 4 finger लेंथ सनस्क्रीन लोशन बेसिकली. तो इतना सनस्क्रीन लोशन आपको हर 2-3 घंटे पे लगाना पड़ता है जो भी बॉडी पार्ट आप कवर करना चाहो. तो एडेक्वेट क्वांटिटी एंड रीएप्लीकेशन बोथ आर नेसेसरी फॉर कंप्लीट एफिकेशियस सनस्क्रीन लोशन प्रोटेक्शन. बिल्कुल डॉक्टर, सनस्क्रीन हमें लगाना है, रोज लगाना है और रीएप्लीकेशन भी जरूरी है, हम सही अमाउंट ले ये भी जरूरी है. इतना सब करने के बाद भी किस तरह से हम उस सनस्क्रीन का इफेक्टिवनेस मेजर कर सकते हैं, वाकई में वो हमें प्रोटेक्शन दे रहा है या नहीं, ये जांचने का कोई पैरामीटर है? बेसिकली हमें यही देखना है कि सनस्क्रीन लोशन कितना हमें प्रोटेक्शन देता है. अगर जैसे डिस्कस किया कि एप्लीकेशन की मेथड जो बताया, अगर वैसे एप्लीकेशन करते हैं तो बेसिकली सनबर्न तो पूरा प्रिवेंट कर ही देते हैं. मोस्ट ऑफ द केसेस सन टैनिंग भी वी कैन अवॉइड बाय यूजिंग दिस मेथड. सो इफ यू कीप ऑन रीअप्लाइंग द सनस्क्रीन लोशन एवरी 2-3 hours एंड ऑल्सो बिफोर 20-30 minutes बिफोर गोइंग आउट, दिस वे एंड एडेक्वेट क्वांटिटी ऑफ सनस्क्रीन लोशन इफ यू विल यूज इट, देन यू विल गेट द फुल पोटेंशियल ऑफ सनस्क्रीन लोशन व्हिच इट कैन डू. सो बेसिकली जो रेटिंग्स वगैरह सब है वो जब सब क्लिनिकल और इन विट्रो टेस्ट है. सो ऐसे इट्स नॉट नीडेड टू मेजर द एफिकेसी ऑफ सनस्क्रीन लोशन, लेट्स से इफ वी वांट टू मेजर इट. सो बेसिकली द प्रॉपर एप्लीकेशन इज गुड इनफ टू मेंटेन द एफिकेसी एंड टू फॉर सेफ्टी पर्पस आल्सो. हेलो, यस डॉक्टर. Yeah, so apart from the sunscreen lotion, there are also different measures to protect against the sun. Like, agar bahut zyada dhoop hai to between 10 am to 5 pm ke beech mein hame zyada dhoop mein nahi jana chahiye. Apart from sunscreen lotion, we can also use sunglasses, broad-brimmed hat, also full sleeve clothes. So this will add on the efficacy of the sunscreen lotion, and these measures will protect more against sun. And the harmful effects of the sun. So sunscreen lotion के साथ umbrella है, eyeglass, sunglasses है, broad hat है, and full sleeve clothes है. ये सब चीजें भी that will add on to the efficacy of the sunscreen lotion.
एब्सोल्युटली, तो हमें सनस्क्रीन तो रेगुलरली यूज करना ही है जैसा डॉक्टर ने बताया है उस तरीके से. साथ ही साथ जो दूसरे मेजर्स हम कर सकते हैं, फिजिकल बैरियर्स हैं, हैट है, कॉटन स्कार्फ है, सनग्लासेस एटसेट्रा, वो भी हमको यूज करना चाहिए फॉर अ बेटर प्रोटेक्शन. लेकिन हाँ, सनस्क्रीन को हमको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए, अवॉइड नहीं करना चाहिए. अब डॉक्टर, बच्चों का जो एक्सपोजर है अंडर द सन वो भी बहुत होता है, और आजकल तो क्योंकि समर वेकेशन है स्टार्टेड, तो दे आर इन टू सो मेनी एक्टिविटीज, तो उन्हें किस तरह से हम सनस्क्रीन अप्लाई करें, क्या सेफ है सनस्क्रीन अप्लाई करना बच्चों को? तो अकॉर्डिंग टू गाइडलाइंस 6 महीने से नीचे बच्चों को सनस्क्रीन लोशन की आवश्यकता नहीं होती है. 6 महीने से नीचे बच्चों को क्लोथिंग का कवरिंग, दैट इज इनफ. सो अबो 6 months ऑफ एज इफ समवन wants to use sunscreen lotion, तो उसमें खाली physical sunscreen यानी कि mineral based sunscreen lotion that is approved above the 6 months of age. So अगर बच्चों में आपको 6 महीने से 6 साल के बीच में sunscreen lotion application लगाना है, आपको बाहर जा रहे हैं, बीच वेकेशन में जा रहे हैं, कुछ भी है, तो आप physical sunscreen यानी कि mineral based sunscreen lotion का इस्तेमाल कर सकते हो. That is approved and safe to use in those above 6 months of age. So no chemical sunscreen should be used in this age group. And 6 साल से फिर केमिकल सनस्क्रीन लोशन दे कैन यूज सेफली. अच्छा, कई बार लोग इस बारे में भी कंफ्यूज होते हैं कि इतना सारा हमें अपने स्किन केयर के लिए करना है, हमें क्लिंजिंग भी करना है, हमें मॉइस्चराइजर भी लगाना है, टोनर भी लगाना है, सीरम भी लगाना है, सनस्क्रीन भी लगाना है, मेकअप भी लगाना है, तो ऑर्डर क्या हो, पहले सनस्क्रीन फिर उसके बाद क्या, तो क्या ऑर्डर होना चाहिए डॉक्टर एक बार अगर आप? हाँ, जैसे कि आपने बताया आजकल बहुत लोग बहुत लेयरिंग करते हैं, ये कोरियन कंसेप्ट है, तो उसके हिसाब से सबसे पहले आपको फेस वॉश करना चाहिए. फेस वॉश के करने के बाद आप अगर इफ़ यू आर अप्लाइंग एनी सीरम और लेट्स से टोनर, तो वो आपको एक्टिव इंग्रेडिएंट वाला पहले इस्तेमाल करना चाहिए. जैसे कि आपने फेस वॉश कर लिया, उसके बाद में आपने सीरम लगा लिया, उसके ऊपर आपने मॉइस्चराइजर लगा लिया, और उसके ऊपर आपको अगर लगाना है तो सनस्क्रीन लोशन लगाना चाहिए. तो सबसे पहले फेस वॉश, उसके बाद में कोई भी एक्टिव इंग्रेडिएंट यानी कि सीरम या फिर टोनर, टोनर लगाया, उसके ऊपर सीरम लगाया, उसके ऊपर आपने मॉइस्चराइजर लगाया, और उसके ऊपर आपने सनस्क्रीन लोशन लगाया, और उसके ऊपर भी किसी को मेकअप अप्लाई करना हो, फीमेल को तो या मेल को, तो सनस्क्रीन लोशन के ऊपर मेकअप अप्लाई करना चाहिए. तो ये ऑर्डर में यू कैन यूज सनस्क्रीन लोशन. ओके, अच्छा, मेकअप प्रोडक्ट्स भी आजकल विद एसपीएफ दे आर कमिंग, फाउंडेशन विद एसपीएफ, कॉम्पैक्ट पाउडर विद एसपीएफ, लूज पाउडर विद एसपीएफ, लिपस्टिक्स विद एसपीएफ एक्सेट्रा एक्सेट्रा. कई बार लोगों का सवाल होता है कि जब मैं मेकअप कर रही हूँ या कर रहा हूँ और उसमें ऑलरेडी एसपीएफ है, तो मैं फिर अलग से सनस्क्रीन लगाना क्या जरूरी है? बेसिकली ये जो बेबी क्रीम आते हैं, सीसी क्रीम आते हैं, फाउंडेशन मेकअप प्रोडक्ट्स ये जो आते हैं, तो उनका एसपीएफ दे वेरी बिटवीन 5 to 15 बेसिकली. तो दे डोंट रीच द एसपीएफ वैल्यू ऑफ 50. सो बेसिकली थोड़ा है धूप है, ज़्यादा धूप नहीं है और ज़्यादा लॉन्ग एक्सपोजर नहीं है, तो बेसिकली इवन फाउंडेशन मॉइस्चराइजर एंड ऑन द टॉप ऑफ दैट फाउंडेशन और मेकअप, सो दिस इज ऑल्सो फाइन. बट ज़्यादा अगर एक्सपोजर है, ज़्यादा टाइम के लिए आपको धूप में जाना है, बाहर जाना है, तो सनस्क्रीन एप्लीकेशन मस्ट होता है. बेसिकली एसपीएफ 15 इज ऑल्सो फाइन फॉर बेसिक प्रोटेक्शन ऑल्सो. तो बेसिकली एसपीएफ 15 ऑल्सो that protects against 93% of the UV rays basically. So ज़्यादा धूप नहीं है, नहीं करना है sunscreen application, तो that is fine with these kind of measures. So even lip balm. बिल्कुल बिल्कुल, लिप बाम में भी SPF आता है. डॉक्टर, इतनी गर्मी है, जब भी हम लोग बाहर जा रहे हैं इस वक्त, तो स्किन तो लग ही रहा है कि झुलस रही है, जल रही है, लेकिन बाल भी लग रहे हैं कि बाल भी शायद गर्मी की वजह से बहुत उनमें भी फर्क पड़ रहा है. और एक हमारी व्यूअर हैं, शायद इसीलिए उन्होंने ये सवाल पूछा है कि क्या सनस्क्रीन बालों के लिए भी आता है या सनस्क्रीन को बालों में लगा सकते हैं क्या, मीनल का ये सवाल है. बेसिकली सनस्क्रीन लोशन एक्सपोज्ड एरिया में सब जगह लगाना चाहिए. ज्यादा कोई अगर बाल्ड है जिसके बिल्कुल भी बाल नहीं है, तो उनको जरूर लगाना चाहिए सर पे. लेकिन हमारा जो हेयर है और जो स्काल्प है, वो नेचुरली भी प्रोटेक्ट करता है सन के अगेंस्ट. अगर कोई बॉल्ड पैच है या ऐसे एम्प्टी स्पेस है, कुछ भी नहीं है, तो हम सनस्क्रीन लोशन हमें एप्लीकेशन करना चाहिए. अपार्ट फ्रॉम दैट, यूजुअली यूजुअल मेजर्स में बालों में लगाने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि बालों में जो एफिकेसी और फॉर्मुलेशन हमारे आते हैं, तो बालों को थोड़े मैसी कर देते हैं और स्टिकी ग्रीजी कर देते हैं. तो एक्चुअली आइडियली देयर इज नो नीड टू अप्लाई सनस्क्रीन लोशन इन द हेयर. राइट, पूजा है, उनका सवाल है, क्या सनस्क्रीन से स्किन में एलर्जी हो सकती है?
तो पहले के सनस्क्रीन लोशन जो आते थे उसमें तरह तरह के अलग अलग फिल्टर्स आते थे, तो कोई कोई कंपोनेंट किसी को एलर्जी कर सकता है, जैसे जिसकी स्किन अगर बहुत ज्यादा सेंसिटिव है तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स उनको एलर्जी कर सकता है, तो उनके लिए डिफरेंट सनस्क्रीन लोशन इस्तेमाल करना चाहिए। कुछ उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स आते हैं, कुछ कुछ कंपोनेंट किसी को एलर्जी दे सकता है, तो उन लोगों के लिए यूजुअली हम फिजिकल या मिनरल सनस्क्रीन लोशन रेकमेंड करते हैं, बिकॉज दे आर लिस्ट एलर्जेनिक और हाइपो एलर्जेनिक प्रोडक्ट्स। तो या एनी सनस्क्रीन लोशन कैन गिव एलर्जी टू सेंसिटिव स्किन पीपल। एक ये भी सवाल लोगों का बहुत होता है डॉक्टर कि विटामिन डी हमारी बॉडी को चाहिए और सन एक्सपोजर या विटामिन डी अब्सॉर्ब करने में कहीं सनस्क्रीन की वजह से तो कोई हर्डल क्रिएट नहीं होगा, इस पर आप क्या कहेंगे? तो ऐसे बहुत स्टडीज हुए हैं कि लोग ऐसे बोलते हैं कि विटामिन डी प्रोडक्शन कम हो जाता है सनस्क्रीन लोशन रेगुलर यूज करने से, लेकिन बहुत सारे स्टडीज के आने के बाद ऐसा ऐसा आया है कि सनस्क्रीन लोशन एक्चुअली विटामिन डी प्रोडक्शन बिल्कुल भी कम नहीं करता है। तो इसकी कोई चिंता ऐसे करनी नहीं चाहिए। इवन विटामिन डी प्रोडक्शन हफ्ते में आप 2 या 3 दिन बिटवीन 6 to 9, अगर आधा घंटा भी बाहर अगर रहते हो या कुछ भी रहता है, तो विटामिन डी प्रोडक्शन इज इनफ। और इवन इन इंडिया सम फूड्स आर फोर्टिफाइड विद विटामिन डी, सो बेसिकली इतना विटामिन डी हमें मिल जाता है कि जितना हमें जरूरी रहता है। तो सनस्क्रीन लोशन के रेगुलर एप्लीकेशन करने से विटामिन डी कम हो जाता है या नहीं बनता है, उसका कोई ज्यादा प्रॉब्लम हमें नहीं फेस करना पड़ता, तो नो नीड टू वरी अबाउट दैट। फेयर इनफ। अभिषेक हमारे साथ है, उनका सवाल है, इज इट नेसेसरी टू वेयर सनस्क्रीन ऑन क्लाउडी डेज? या सो इवन ऑन क्लाउडी डेज 70 to 75% ऑफ द यूवी रेज विल कम टू अस इवन ऑन द क्लाउडी डेज। सो या ऑन क्लाउडी डेज ऑल्सो वी मस्ट यूज सनस्क्रीन लोशन। अच्छा डॉक्टर, हमारी सोसाइटी में हाइपर पिगमेंटेशन, पिगमेंट्री डिसऑर्डर्स, मलाज्मा, ये अगेन बहुत कॉमन है। छोटी से छोटी बात ही अगर हम देख ले, जैसे एक्ने हुआ और एक्ने के जाने के बाद एक उसका एक पिगमेंटेशन भी रह जाता है स्कार के रूप में, मार्क के रूप में। तो मान लीजिए एक्ने है, तो क्या सनस्क्रीन लगाने से वो जो एक इश्यू होता है उसमें कमी आ सकती है, या मलाज्मा है या दूसरी चीजें हैं, अगर हम सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें तो प्रिवेंट या प्रोलॉन्ग कर सकते हैं क्या? तो जैसे आपने बताया पिगमेंटेशन इश्यूज के लिए, सो हमारी इंडियन सोसाइटीज में मेलाज्मा हो गया, पिगमेंटेशन के कई अलग अलग तरह के पिगमेंटेशन हो गए, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए आजकल टिंटेड सनस्क्रीन लोशंस आए हैं। टिंटेड सनस्क्रीन लोशन माने कि दैट इज अ फॉर्म ऑफ ऑक्साइड्स, सो ऑक्साइड्स आर देयर इन द फॉर्म ऑफ टिंटेड सनस्क्रीन लोशन। सो दिस टिंटेड सनस्क्रीन लोशन दे विल बेसिकली हेल्प अगेंस्ट पिगमेंटेशन। सो दिस टिंटेड सनस्क्रीन लोशंस समटाइम्स दे आल्सो हैव स्किन लाइटनिंग एजेंट्स एडेड इन द सनस्क्रीन लोशन। सो ये टिंटेड सनस्क्रीन लोशन के इस्तेमाल करने से पिगमेंटेशन के प्रॉब्लम में काफी बेनिफिट हो सकता है। एक तो पिगमेंटेशन को धीरे धीरे कम भी करेगा और ज्यादा पिगमेंटेशन को होते हुए रोकेगा वो। तो जिनको पिगमेंटेशन के प्रॉब्लम है और कोई भी एक्नी के मार्क्स या कुछ भी छूट गए हैं, तो उन लोगों के लिए उनकी स्किन के अकॉर्डिंग कभी कभी वी डू प्रिस्क्राइब टिंटेड सनस्क्रीन लोशंस आल्सो, एंड सम सनस्क्रीन लोशंस दैट हैज एडेड कंपोनेंट्स व्हिच गिव स्किन लाइटनिंग आल्सो अलोंग विद द सनस्क्रीन एप्लीकेशन। सो वैसे सनस्क्रीन हम उनको देते हैं यूज करने के लिए, तो उसमें पिगमेंटेशन में हेल्प करते हैं। डॉक्टर, हमने देखा है कि मेडिकेटेड सनस्क्रीन्स होते हैं और कॉस्मेटिक ब्रांड्स के भी सनस्क्रीन्स होते हैं, तो क्या ज्यादा बेहतर है? मतलब एक तो है कि हम खुद ही जाकर कोई सनस्क्रीन ले ले, इतने सारे एडवर्टीजमेंट्स हैं, इतने इन्फ्लुएंसर्स हैं सोशल मीडिया पे, वो बहुत कुछ सजेस्ट करते हैं, या क्या आप रिकमेंड करेंगे कि हम एक डर्मेट के पास जाएं और अपना स्किन टाइप, अपने रूटीन के हिसाब से एक मेडिकेटेड सनस्क्रीन चूज करें उनकी हेल्प से? तो अगर आपको कोई स्किन कंडीशन है, आपको आप सफर कर रहे हो एक्नी से, पिगमेंटेशन से, या कोई भी ऐसी कंडीशन जिससे आपका फेस अगर सेंसिटिव हो गई है, आपके फेस लाल हो गया है, या कोई भी और कंडीशन है, तो आपको बाहर वाले जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स सनस्क्रीन लोशन है उसका यूज आपको नहीं करना चाहिए। इंस्टेड ऑफ दैट पहले आपको फर्स्ट कंसल्ट डर्मेटोलॉजिस्ट एंड देन डर्मेटोलॉजिस्ट गाइडेड सनस्क्रीन लोशन आपको इस्तेमाल करना चाहिए। बल्कि आपको अगर कोई कोई कंडीशन नहीं है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई कंसर्न नहीं है, आप एकदम नॉर्मल इंडिविजुअल हो, आपको कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं, तो रूटीन यूज के लिए यू कैन यूज एनी सनस्क्रीन लोशन जो आपको ठीक लगे, सही लगे, नॉर्मल फॉर्मुलेशन हो या बाहर एडवर्टाइजिंग या इन्फ्लुएंसर से कोई भी आप अगर यूज करना चाहो तो आप कर सकते हो। अगर आपको कोई भी कंडीशन है तो पहले उसके लिए एक डर्माटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करके ही सनस्क्रीन लोशन इस्तेमाल करना चाहिए।
बिल्कुल, और चूंकि हम मेलास्मा और पिगमेंट्री डिसऑर्डर्स पर बात कर रहे थे, कई बार मेलास्मा हेरिडिटरी भी होता है, अगर घर में है, मदर को है, मासी को है, तो चांसेस या रिस्क हम कहें बढ़ जाता है। तो क्या सनस्क्रीन एज अ प्रिवेंटिव मेजर हम यूज कर सकते हैं? अगर हमने शुरू से सनस्क्रीन यूज करना शुरू किया तो क्या एक तरह से मेलास्मा को थोड़ा डिले कर सकते हैं क्या डॉक्टर? बेसिकली मेलास्मा होने के बहुत सारे कारण होते हैं, थोड़ा जेनेटिक कारण तो होता ही, उसके साथ में एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं, कई सारे हार्मोनल चेंजेस भी होते हैं। बेसिकली मेलास्मा आल्सो एक इंटरनल फैक्टर्स की वजह से भी डेवलप होता है, तो ऐसा नहीं बोल सकते कि सनस्क्रीन के रेगुलर पहले से इस्तेमाल करने से मेलास्मा को पूरा प्रिवेंट किया जा सकता है या डिले किया जा सकता है, लेकिन हाँ कई हद तक उसको ज़्यादा डेवलप होने से या उसको प्रिवेंट करने के लिए कई हद तक हम उसको रोक सकते हैं, ऐसा बोल सकते हैं। Basically, because the melasma has many etiologies, including the internal factors are also involved in developing melasma. So we may delay it or prevent it from happening. और ऐसा भी बोल सकते हैं कि melasma को बहुत ज़्यादा अगर पहले से care कर रहे हो तो शायद हम रोक भी सकते हैं, ऐसा बोल सकते हैं। लेकिन there are basically many etiologies involved in pathogenesis of melasma basically. So we can't say exactly that it will prevent melasma from happening. But yeah, it will definitely help in delaying, preventing or reducing the progression and from happening the melasma if we keep on using sunscreen lotion regularly. Okay, and doctor, before we sum up the whole session, any take home message for our viewers, any do's and don'ts? Basically my message to all the viewers about the sunscreen use is one should always, you know, use sunscreen lotion in the daily basis, regular basis, even in throughout the season, you must use sunscreen lotion. So it is very essential in skincare routine. So along with moisturizer, face wash, and nowadays sunscreen lotion is also a very important and integral part of the skincare routine nowadays. So ideally, everyone should use sunscreen lotion on a regular and daily basis. बिल्कुल, तो सनस्क्रीन यूज करना है, रेगुलरली यूज करना है, ऑन अ डेली बेसिस यूज करना है, जिस तरह से डॉक्टर खजांसु दलाल ने बताया है कि कब अप्लाई करना है, कितने मिनट पहले अप्लाई करना है, री एप्लीकेशन क्यों जरूरी है, कितना अप्लाई करना है, इन सब बातों का अगर हम ध्यान रखेंगे तो हमारी स्किन डेफिनेटली ज्यादा बेटर होगी, सन और दूसरे जो लाइट सोर्सेस है उसके हार्मफुल रेडिएशन से हम अपनी स्किन को बचा पाएंगे। और एंटी एजिंग, जिस पर हमने पहले डिस्कस किया कि वो हमारी स्किन को एज होने से भी बचाता है या प्रोलॉन्ग करता है उसे, तो बहुत अच्छी बातचीत आपसे हुई डॉक्टर दलाल, और आई एम श्योर इस इंफॉर्मेशन को हमारे जो व्यूअर्स हैं वो दे विल पुट इट टू द राइट यूज और एटलीस्ट दे विल स्टार्ट यूजिंग सनस्क्रीन ऑन अ रूटीन बेसिस। थैंक यू सो वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस एंड मेकिंग दिस सेशन सो इन्फॉर्मेटिव। थैंक यू वेरी मच। And viewers, thank you for your active participation in today's session. Stay connected to our beautiful Spotless Skin page. Have a great day ahead. Goodbye. Thank you for joining us.